ठीक हो ना आप सब। ये है मेरे पास Realme का Realme 12 और इस स्मार्टफ़ोन को मैंने अभी ख़रीद लिया है। और इसमें दो स्पीकर आप लोगों को देखने को मिल जाते हैं, एक यहाँ नीचे के साइड में है और एक यहाँ पे ऊपर के साइड में। तो इसका स्पीकर टेस्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैं NCS का सॉन्ग प्ले कर लेता हूँ जिससे मुझे भी कॉपीराइट स्ट्राइक ना मिलेगा। देखो कितना पावरफुल यार, मतलब फुल साउंड में है अभी। तो इसका साउंड पहले 0 करते हैं और फिर धीरे धीरे बढ़ाएंगे। तो अभी ऐड चल रहा है, ऐड को पार होने दो। तो देखो अब मैं धीरे धीरे 1% करके साउंड बढ़ाऊंगा। तो धीरे धीरे अब मैं कम कर रहा हूँ। आप लोगों ने सुन लिया, आप लोगों को अंदाज़ा लग गया होगा। अब मैं बताता हूँ कि इसका साउंड कैसा है। 2 स्पीकर दिए गए हैं और इस प्राइस में ये ख़रीदना चाहिए कि नहीं तो वो मैं अलग वीडियो में बताऊंगा, लेकिन इसका साउंड कैसा है। तो देखो यार साउंड ठीक है इसका, लेकिन मीडियम में जब आप रखते हो ना, जब आप मीडियम में इस स्मार्टफोन का साउंड रखते हो ना, तब उतना लाउड सुनाई नहीं देता है। लेकिन जब आप फुल कर देते हो तो पूरा लाउड है, मतलब बेस वगैरह सब कुछ अच्छे तरीके से सुनाई दे देता है। तो साउंड में कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप इस स्मार्टफोन को लेना चाहते हो तो ले सकते हो। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।